हाँ क्या हुआ? आप ही के लिए खाना बन रहा है, रुक जा, मैं चम्मच धो लेता हूँ। हम्म हम्म आजा आजा। ओहो, देख, हनी को जो है कोई भी बर्तन का आवाज़ बिल्कुल पसंद नहीं है। देखो मैं कैसे बर्तन यहाँ पे जानबूझ के डालता हूँ, कैसे चिल्लाएगी। हाँ मैं जान हाँ नहीं नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, गलती हो गया, गलती हो गया, गलती हो गया, गलती हो गया। नहीं नहीं मम्मा को, हाँ हाँ गलती हुआ है, गलती हुआ है। ये जो है मम्मा को बोल रही है कि देखो यहाँ पे आवाज़ कर रहे हैं। सॉरी सॉरी, गलती हुआ है, गलती हुआ है। नहीं नहीं, हाँ हाँ मैं सॉरी बोला ना आपको, सॉरी बोला ना, फिर से। मैं बर्तन गिरा दिया, देखो यही बोलना चाहती है वो। सॉरी सॉरी सॉरी, गलती हुआ है, गलती हुआ है। मैं और नहीं डांटूंगा। आपके लिए खाना बना दो, खाना बनाता हूँ, रुक जा रुक जा।